हेलो मिस्टर राम भजन जी, आप कहां पर हैं? आपके लिए कॉल है, प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। राम भजन जी प्लीज पिक अप द कॉल। आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है आपसे। मिस्टर राम भजन जी प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।